Good morning children, how are you? And welcome to the video classes of DAB Public School, CCL Giridi. Myself Pinky Tiwari and today I will teach you chapter 4, that is sensitivity towards others. Now let us start the chapter. Chapter 4, sensitivity towards others. Children, in class 4 you have read about caring for your older members of the family. You know that visually impaired and hearing impaired are special children. Why they are special? Because they are unable to see and unable to hear. Now let us learn how a little care and love can make a great difference in the lives of physically challenged and socially deprived children. Physically challenged children. Young Salome suffers from cerebral palsy. It is the condition where a person's muscles do not respond normally. Children, aap log jante ho what is cerebral palsy? See in this picture, this young Shaloni, it is the condition where a person's muscles, kisi bhi aadmi ke muscles jo hai, wo normally respond nahi karte hain. Her right side is weaker than the left. उसके राइट साइड उसका जो है वो कमजोर है लेफ्ट की तुलना में. हर राइट आर्म इज रिजिड. सी हैज अ ब्रेस फॉर द राइट लेग एंड सी वॉक्स इन अ बम्पी वे. सी कैन नॉट रन एंड हर स्पीच इज अनक्लियर. वो ठीक से चल नहीं सकती जिस वजह से, और वो आराम से जैसे आप लोग दौड़ सकते हो उस तरह से वो दौड़ भी नहीं सकती है. एंड हर स्पीच इज अनक्लियर. उसको जो बोलती है वो भी वर्ड्स क्लियर नहीं रहता है. सी फाइंड्स इट डिफिकल्ट टू होल्ड अ पेंसिल एंड राइट. उसके लिए पेंसिल को पकड़ना और लिखना भी नॉर्मली नहीं हो पाता है. सी हैज टू अंडरगो स्पीच एंड ऑक्यूपेशनल थेरेपी, जिसके लिए उसको थेरेपी लेना पड़ता है ताकि वो एक नॉर्मल लाइफ जी सके और उसके कंडीशंस में थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट हो. सी रिमेन्स क्वाइट एंड डज नॉट इंटरेक्ट विथ अदर चिल्ड्रेन. The only time she smiles is when her teacher switches on the music. Her body sways to the rhythm of the music. वो ज्यादातर क्या रहती है, चुपचाप ही रहती है क्योंकि उसे दूसरों के साथ इंटरेक्शन करना अच्छा नहीं लगता क्योंकि उसका स्पीच जो है, उसका जो वॉइस है वो क्लियर नहीं है. सिर्फ जब टीचर्स म्यूजिक बजाते हैं, म्यूजिक कॉल करते हैं, तभी वो हंसती है, मुस्कुराती है और अकॉर्डिंग टू म्यूजिक उसका बॉडी भी थोड़ा बहुत मूवमेंट करता है. In earlier times, most physically challenged children were not given any special education and training. The parents were unaware about the help and the training that they could make their life happy and comfortable. Earlier times में क्या होता था, इस तरह के बच्चे को generally क्या है, लोग छोड़ देते थे उनको, उनके ऊपर कोई ध्यान नहीं देते थे, उनको जैसे तैसे लाइफ बिताना पड़ता था. उस समय पेरेंट्स जो थे वो उतने जागरूक नहीं थे, वो जानते नहीं थे कि ऐसे बच्चों के लिए स्पेशल पढ़ाई है ताकि ये भी नॉर्मल लाइफ जी सके. बट इन रिसेंट टाइम्स देयर आर अ लॉट ऑफ प्रोग्रेस हैज बीन मेड इन दिस फील्ड. डू यू नो चिल्ड्रन, द फिजिकली चैलेंज्ड चिल्ड्रन नीड एडेप्टिव डिवाइसेस एंड थेरेप्यूटिक सर्विसेज फॉर मोबिलिटी एज वेल एज द एक्टिविटी लाइक सिटिंग, ईटिंग एंड यूजिंग टॉयलेट इंडिपेंडेंटली. अभी क्या होता है, ऐसे बच्चों के लिए थेरेपिक सर्विसेज, एडेप्टिव डिवाइसेस प्रोवाइड की जाती है ताकि ऐसे बच्चे क्या कर सके, बैठ सके, खा सके, अपना काम जो है वो खुद इंडिपेंडेंटली वो कर सके. देयर फैमिलीज आर ऑल्सो ट्रेन टू डील विद देम. प्रोग्रेस इन द फील्ड ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी हैव मेड द फिजिकली चैलेंज चिल्ड्रेन मोर मोबाइल एंड इंडिपेंडेंट. They can use special machines for exercise and greater movement. You know, children, nowadays families are also given training to deal with this type of children. This type of training make the children greater independent and mobile. Physically challenged children require special skills to eat, read, move around, express themselves and use the toilet. This type of children, जो physically challenged children होते हैं, इनको special skills चाहिए खाने के लिए, पढ़ने के लिए, express करने के लिए and toilet जाने के लिए. Because ये skills उनको क्या होता है, because these skills
make them confident and less dependent on other people. The teachers dealing with the children also require special training. This training helps the teachers to create a suitable environment where special children learn new skills faster. टीचर्स को भी स्पेशल स्किल चाहिए इस तरह के बच्चों को डील करने के लिए, क्योंकि अगर वो ट्रेन रहेंगे तभी वो इस तरह के बच्चों को डील कर सकेंगे और उनके साथ पेशेंटली पेश आ सकेंगे, उनके साथ काइंडनेस एटीट्यूड रख सकेंगे. और यू सी इन दिस पिक्चर स्पेशल स्किल्स आर बीइंग टॉट टू द फिजिकली चैलेंज्ड चिल्ड्रन. द स्कूल एज वेल एज द फैमिली प्लेज एन इम्पॉर्टेंट रोल इन द लाइफ ऑफ द स्पेशल चिल्ड्रन. It is important that the parents remain in close contact with the teachers for guidance. If a special child likes to dance or play, he or she should be provided the opportunity. This will make the child happy and confident. School or family, both are plays very important role in the life of the special children. क्योंकि अगर वो उनके साथ sympathetic behavior करेंगे, उनके साथ अच्छे से रहेंगे, तभी इन बच्चों का development possible है. Now, inclusive education. Experts dealing with physically challenged children advise that these children must be integrated with other children. This is known as inclusive education. What is the meaning of inclusive education? इसमें एक्सपर्ट क्या कहते हैं कि इस तरह के बच्चों को दूसरे बच्चों के साथ मिलना चाहिए, दूसरे बच्चों के साथ इंटीमेट करना चाहिए, इंटीग्रेट करना चाहिए. दे शुड बी सेंट टू अ नॉर्मल स्कूल. ऐसे बच्चों को ये नहीं कि अलग स्कूल में डाल दिया, ऐसे बच्चों को ही नॉर्मल स्कूल भेजना चाहिए. वेयर दे इंटरैक्ट विद अदर चिल्ड्रेन, दे डेवलप कॉन्फिडेंस एंड अंडरस्टैंडिंग. इट ऑटोमेटिकली इनहांसेस देयर लर्निंग एबिलिटीज. They overcome hurdles like shyness and hesitation when they join normal schools. अगर ऐसे बच्चे भी नॉर्मल स्कूल में पढ़ेंगे तो दूसरे बच्चों से वो सीख सकेंगे, उनमें एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगा और लर्निंग एबिलिटीज भी डेवलप होगा और उनका जो shyness है वो दूर होगा. Children with physical challenges have difficulty in forming relationships with others. Because of their physical limitations, inclusive education will automatically help them to form relations with other students, teachers, staff members, etc. That means inclusive education is very important for this type of children. It benefits other students. They do not only develop an understanding of needs of special children, but also develop a caring and sympathetic attitude towards them. This brings a great change in the society. Everyone realizes the problems that special children face and work towards making their life happier. और ऐसे बच्चों को दूसरे बच्चे भी help करते हैं normal life जीने के लिए. Physically challenged children can function at par with the normal children. Only they just need a positive attitude of the people around them. सिर्फ उनको जरूरत है उनके आसपास के लोग उनके साथ पॉजिटिव एटीट्यूड रखें. सुटेबल इंफ्रास्ट्रक्चर टेकिंग केयर ऑफ नीड्स ऑफ स्पेशल चिल्ड्रेन, थेरेपिस्ट टू हेल्प एंड गाइड देम एंड लॉट्स ऑफ लव एंड केयर. दिस विल हेल्प द फिजिकली चैलेंज्ड चिल्ड्रेन टू लीव नॉर्मल लाइफ इन द सोसाइटी. डू यू नो चिल्ड्रेन, डिसेबल डज नॉट मीन अनेबल. ओनली दे नीड our love and our care. Do you know? Helen Keller is a symbol of courage for all of us. She was the first deaf-blind person to get a Bachelor of Arts degree. She wrote over 12 books and many articles. Her famous books are The Story of My Life, The World I Live In, Light in My Darkness, etc. She worked hard to make the life of the people like her better. This world famous author also become a political activist, lecturer and humanitarian. ये पिक्चर आप लोग देख रहे हो, ये पिक्चर है किनका, हेलेन केलर का, जिन्होंने अपने करेज अपने साहस से वो अपने सोसाइटी में एक जगह बना सके और वो फर्स्ट ग्रेजुएट थी. She was the first deaf blind person to get a bachelor of arts degree. She wrote over 12 books. और आज पूरी दुनिया उनका नाम जानता है, जबकि वो फिजिकली चैलेंज्ड
थी, लेकिन फिर भी वो अपने साहस अपने करेज से वो सोसाइटी में अपना एक इम्पोर्टेंट प्लेस बना पाई. एंड दिस वर्ल्ड फेमस ऑथर ऑल्सो बिकम अ पॉलिटिकल एक्टिविस्ट लेक्चरर एंड ह्यूमैनिटेरियन. सोशली डिप्राइव्ड चिल्ड्रन, दे आर द चिल्ड्रन हु आर डिप्राइव्ड ऑफ द राइट टू लीव अ डिसेंट लाइफ. दे स्पेंड देयर लाइफ आइदर ऑन द स्ट्रीट्स और इन द स्लम्स. दे डू नॉट हैव द अपॉर्चुनिटी ऑफ एडुकेशन और अ लाइफ ऑफ डिग्निटी. Most of them are miserable, neglected and needy. What is the meaning of socially deprived children? ऐसे बच्चे जिनको कि समाज में एक अच्छी जिंदगी जीने का हक नहीं दिया जाता है, ऐसे बच्चों को फुटपाथ पे या गलियों में रहना पड़ता है. उनको ना ही वो पढ़ लिख पाते हैं, ना ही समाज में एक डिग्निफाइड लाइफ जी पाते हैं. उनको मजदूर की तरह काम करना पड़ता है या फिर neglected लाइफ. Rajni is 12 years old. She moves around in filthy clothes in crowded market areas. With a big gunny bag, she picks up waste papers, bottles, boxes or anything that can be recycled. She sells the contents of her bag to the Raddiwala every evening. Rajni longs to go to school, dressed in a neat uniform and carrying her books. Can she fulfill her dream? ये पिक्चर आप लोग देख रहे हो, ये रजनी का पिक्चर है जो कि 12 इयर्स ओल्ड की एक लड़की है. वो गंदे कपड़ों में मार्केट में इधर उधर घूमती है और जो भी वेस्ट पेपर्स बॉटल्स बॉक्सेस वो सबको पिक करती है और शाम को वो क्या करती है, सारे चीजों को रद्दी वाला को सेल करती है. से लॉन्ग्स टू गो टू स्कूल ड्रेस्ड इन नीट यूनिफॉर्म एंड कैरिंग हर बैग्स. कैन सी फुलफिल हर ड्रीम. क्या वो अपने ड्रीम को पूरा कर सकती है, क्या वो स्कूल जा सकती है एक अच्छे यूनिफॉर्म में. दिस इज द स्टोरी ऑफ थाउजेंड्स ऑफ सोशली डिप्राइव्ड चिल्ड्रन. दे बिलोंग टू होम्स वेयर द पेरेंट्स आर अनेबल टू अर्न एनफ मनी ड्यू टू इलनेस अनएम्प्लॉयमेंट पॉवर्टी और इलिटरेसी. मैनी सच पेरेंट्स वॉन्ट टू सेंड देयर चिल्ड्रेन टू स्कूल बट देयर इनएबिलिटी फोर्सेस द चिल्ड्रेन टू अर्न मनी बाई रैक पिकिंग कैरिंग लोड्स क्लीनिंग अटेंसिल्स इन ढाबास और बाई बेगिंग. They have to feed themselves and in their families. ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जिनको इस तरह की लाइफ रजनी के जैसे लाइफ लीड करनी पड़ती है, क्योंकि वो ऐसे घर से बिलोंग करते हैं जहां पर उनके पेरेंट्स के पास इतने पैसे नहीं होते हैं कि वो अपने बच्चों को स्कूल भेज सके, जिसके कारण उनको भीख मांगना पड़ता है या फिर ये काम करना पड़ता है कि सारे गंदगी को उठाओ फिर उसको रिसाइकलिंग के लिए रद्दी वाला के पास बेचो. उनको अपने फैमिली के लिए अर्न करना पड़ता है. बट चिल्ड्रन यू आर वेरी लकी क्योंकि आपके पेरेंट्स आपको स्कूल भेजते हैं पढ़ने के लिए और आपको सोसाइटी में एक अच्छी लाइफ दे रहे हैं. सो यू शुड बी वेरी थैंकफुल टू योर पेरेंट्स. आवर कॉन्स्टिट्यूशन हैज स्पेशल प्रोविजंस टू इंश्योर दैट ईच एंड एवरी चाइल्ड गेट्स एजुकेशन एंड अचीव्स अ डिसेंट स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग. आवर गवर्नमेंट हैज मेड एफर्ट्स बाय गिविंग देम फ्री एजुकेशन बुक्स यूनिफॉर्म एंड स्टाइपेंड्स. बट द चिल्ड्रन एंड देयर पेरेंट्स नीड टू बी गाइडेड. They should encourage their children to go regularly to school, study hard to make a better future for themselves and the whole society. हमारी कॉन्स्टिट्यूशन में बहुत सारे प्रोविजंस दिया गया है इन बच्चों के लिए ताकि इनको ये स्कूल जा सके. गवर्नमेंट इनको फ्री एजुकेशन फ्री मील फ्री बुक्स सब प्रोवाइड करती है, बट इनको पता नहीं होता है. इनको गाइड करना चाहिए जनरल सिटीजन्स को ताकि इनके बच्चे भी स्कूल जा सके और अच्छे से पढ़ सके, ताकि ऐसे बच्चे भी सोसाइटी में अच्छी लाइफ लीड कर सके. डू यू नो A society can develop only when everyone is able to enjoy the basic needs of food, shelter and clothing. When every people will able to get food, shelter and clothing, then only our society can develop. Tabhi hamara society jo hai wo develop kar sakega. Kailash Satyarthi is a child rights activist. He was awarded the Nobel Peace Prize in 2014 for his great contribution in making the lives of socially deprived children better. He founded the Bachpan Bachao Andolan, Save the Childhood Movement in 1980. He has worked tirelessly in the sphere of child labor, regulating placement agencies, tracking and rescuing missing children. यहाँ पर आप लोग पिक्चर देख रहे हो, ये कौन है? कैलाश सत्यार्थी.
जी वो जो एक बहुत बड़े चाइल्ड राइट्स एक्टिविस्ट थे, उनको 2014 में नोबेल प्राइज भी मिला था इस काम के लिए। उन्होंने ऐसे बच्चों के लिए जो कि सोशली डिप्राइव्ड है, जिनको समाज में डिग्निफाइड लाइफ नहीं मिल पाता, ऐसे बच्चों के लिए बहुत काम किया था। और उन्होंने एक आंदोलन चलाया था, बचपन बचाओ आंदोलन, जिसमें उन्होंने बहुत सारे बच्चों को स्कूल के लिए मोटिवेट किया, बहुत सारे बच्चों को काम दिए और बहुत सारे बच्चों को उनको उनके लाइफ अच्छे से बीत सके उसके लिए उनको बहुत हेल्प किए। लेट अस ऑल जॉइन हैंड्स टू इम्प्रूव द डेस्टिनी ऑफ द फिजिकली चैलेंज्ड एंड द अंडर प्रिविलेज्ड चिल्ड्रन। वी मस्ट हेल्प टू इम्प्रूव देयर लाइव्स टू बिल्ड अ स्ट्रॉन्गर एंड इक्वल सोसाइटी। इट इज आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू ब्रिंग अ स्माइल ऑन देयर फेसेस। Teachers, parents and society all must have one goal, to enable each child to become a creative, aware, warm, friendly and eager young person. इसमें क्या है कि हम लोग सभी लोगों को इसके लिए काम करना चाहिए ताकि physically challenged और socially deprived children जो है वो समाज में एक अच्छी जिंदगी जी सके। तो हम लोगों को हाथ मिलाकर, कदम से कदम मिलाकर, हाथ मिलाकर आगे बढ़ना है इन बच्चों के चेहरे पर स्माइल लाने के लिए, ताकि ये बच्चे भी खुश रह सके और हमारे एक सोसाइटी में एक डिग्निफाइड लाइफ जी सके। तो बच्चे, आप मुझे प्रॉमिस कीजिए कि आप भी जरूर आपके आसपास अगर ऐसे बच्चे होंगे तो उनके हेल्प करेंगे ताकि उन बच्चों को अच्छी फीलिंग आए और वो बच्चे भी सोसाइटी में एक अच्छी लाइफ लीड कर सके। ओके।